देख लो भाई, बदरातू राइड की सवारी है। ओहो क्या जिंदगी है। आज का दिन है भाई, टेलर चलाने मिल गया। 12 चक्कर तक चलाए थे हम। आज टेलर चला लिए। हाँ टेलर चला लिए। पंखा लोग उधर ही रह गया। अच्छा घुमा के ले आएंगे ना। कहाँ से? अच्छा घूमेगा कहाँ? सही घूमेगा नहीं ना, वही हाँ दिक्कत है। गाड़ी में नहीं घूमेगा। वो गाड़ी ऊपर ही से घूमेगा वहाँ थाना के पास वाला से। हाँ। हाँ हाँ गाड़ी आएगा तो कहीं घुमा। हाय